आपने ये जरूर सुना और देखा होगा कि जंगल में ऐसे बहुत से जानवर होते हैं जो दूसरे जानवर को अपना शिकार बनाते हैं। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे पक्षी के बारे में बताने जा रहा हूं जो अपने शिकार के लिए पूरा जंगल ही तबाह कर देते हैं। दरअसल ऐसा एक पक्षी है जो अपने जंगल में आग लगा देता है और इसका नाम फायर हॉक है और यह ऐसा अपने शिकार को खाने के लिए करता है। बाकी पक्षियों की तरह यह पक्षी खाने की तलाश में न जाकर बल्कि छोटी सी सूखी लकड़ी ढूंढता है जिसमें यह आग लगा सके। फिर यह उसमें अलग अलग तरीकों से आग लगाने की कोशिश करता है और एक बार आग लगने के बाद यह पक्षी उस लकड़ी को जंगल में जाकर छोड़ देता है जिससे जंगल में आग लग जाती है। फिर यह जंगल के बाहर उड़ता है और जैसे ही कोई शिकार बाहर आता है यह उसे दबोच लेता है और उसे खा लेता है। बहुत लोगों का यह भी मानना है कि ऑस्ट्रेलिया में जो आग लगी थी उसमें इस पक्षी का भी बहुत बड़ा हाथ था। धन्यवाद।